Hello everybody. Yesterday, as we all know, that the results for prelims 2024 were out. So unfortunately, I could not make it to the list this time. So mera prelims nahi hua. But then congratulations to all the people who cleared 2024 prelims. Okay. So I would just advise, obviously abhi aap mains pe lag gaye honge aur aapko lagna bhi chahiye, because unlike previous years is baar mains ke liye time bahut zyada kam hai. Okay, and mains ki preparation 3 mahine bhi uske liye thode kam hi padte. You'll have to revise also. Usse pehle bahut sare log honge jinke notes prepared nahi honge, and some will be jo pehli baar hi mains ke liye prepare karenge. Okay, so I can understand ki this time is very less, and please do not waste your any further time. Aap exam ke liye lag jaiye. Okay, give your everything to it, because mains mein dikkat kya hai na, jitni bhi crowd aata hai, unlike prelims thode kam serious bacche hote hain, lekin jinme hota hai obviously competition bahut tough hota hai, but mains mein everybody will be equally working hard, because sabko pata hai ki wo kitni mushkil se crack karke aaye. तो आप उसके लिए लग जाइए. एंड इन एनी केस अगर आपको कोई भी हेल्प की ज़रूरत है, यू कैन जस्ट टेक्स्ट ओवर टू मी, मतलब जस्ट टेक्स्ट टू मी इन द टेलीग्राम सेक्शन एंड आई विल बी हैप्पी टू हेल्प यू. ओके, तो ये हो गया फॉर द पीपल हु हैव क्रैक्ड इट. सो प्लीज़ गेट ऑन टू इट एंड विद योर होल हार्टेडली स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर इट. सेकेंडली, टॉकिंग अबाउट द पीपल हु कुड नॉट फाइनली मेक इट टू द लिस्ट, ठीक है, इस बार नहीं हुआ, तो आई एम वन अमंगस्ट यू. And I'm here for you. For anything that you need, I'm here. सबसे पहली चीज़ कि आपको एक चीज़ याद रखनी है कि बिफोर यू एंटर्ड इन टू दिस यू वर वेरी वेल नोइंग कि सक्सेस रेट बहुत ज़्यादा कम. ओके, इट हैपन्स कि हम बहुत एक्सपेक्ट करते हैं, ऑब्वियसली आप मेहनत करते हैं तो हम एक्सपेक्ट भी करते हैं, बट द थिंग इज कि सी एवरीबडी कैन नॉट क्लियर ना. So we have to understand that thing. Or this journey is all about telling you ki wo aapko batati hai ki you have to be strong and you have to be patient. You just remember that ki it's just a day difference. That was not your day, and your day will definitely come. Mehnat na kabhi bekar nahi jati, and trust me on that. And I am saying this to you as an aspirant who's in the fifth attempt. Okay, jiska fifth attempt hua and my result was not positive. Unlike 2022 and 2023 when I cracked my prelims aur maine mains likha tha, so this time it was very disheartening ki nahi hua, but it's okay, because see, I told you in my previous video also ki maine jab start karna tha is bar prelims dena tha, usse just 3 mahine pehle I decided ki I will be giving this year's prelims, because I thought ki I would be giving a drop, but then mujhe laga ki chalo dena chahiye. इन एनी केस ये साल ड्रॉप होना था, तो मेरे को बस एक चीज़ का थोड़ा सा बुरा लगा था कि मेरा फिफ्थ अटैम्प्ट चला गया एंड आई जस्ट बी हैविंग वन मोर चांस. तो दैट इज़ नॉट समथिंग टू बी थॉट अबाउट. इट्स ओके, अब जो हो गया हो गया, आई कैन नॉट जस्ट थिंक ऑन दैट. तो फॉर नाउ दिस इज द थिंग. पहली चीज़, पीपल वर सेइंग कि रिलेटिव्स, फ्रेंड्स सब पूछते हैं, है ना, कि आपका प्रीलिम्स कैसा रहा, रिजल्ट कैसा हुआ. तो ये जर्नी जो है ना, इट्स नॉट ईजी. ऑल दोज पीपल हु आर जजिंग यू ना, दे आर नॉट पार्ट ऑफ इट एंड दे नेवर वर अ पार्ट ऑफ, मतलब नेवर अ पार्ट ऑफ इट से मेरा मतलब है कि उन्होंने कभी ये चीज़ देखी नहीं. ओके, एंड ये चीज़ें आपको अफेक्ट नहीं करनी चाहिए. आई वुड से कि जिनके घर पर नहीं पता है और जिन्होंने आज तक नहीं बताया है, वो बहुत अच्छी बात है कि आपने नहीं बताया, और मुझे लगता भी नहीं आपको बताना चाहिए. तो सी आर सोसाइटी इज़ दैट वे कि आप कितना भी कोशिश करें, ठीक है, आप अपनी तरफ से कितने ही अच्छे क्यों ना हैं, पीपल विल कम टू यू एंड दे विल आस्क यू, है ना. अब जैसे कि मेरा भी है, नहीं होता तो देर आर सम पीपल वो पूछेंगे कि क्या रहा रिजल्ट, क्या रहा रिजल्ट. तो मुझे लगता है ये एक नॉर्मल सी चीज़ है कि यार यू शुड अंडरस्टैंड, इफ द अदर पर्सन इज़ नॉट टेलिंग यू, दैट मीन्स उसका नहीं हुआ होगा. दे विल गेट बैक टू यू वंस इट्स दे आर ऑलरेडी डन विद इट. ओके, कि आपने वो चीज़ खुद से सेटल कर ली, नाउ यू विल बी आउट एंड यू विल बी टेलिंग की ठीक है नहीं हुआ तो नहीं हुआ. बट देन देयर आर, आई हैव सीन मेनी पीपल अराउंड मी आल्सो, दे विल बी कॉन्टिन्यूसली आस्किंग यू, रिजल्ट निकलने की देर नहीं हुई, दो मिनट में दे वांट द आंसर, आपका प्रीलिम्स हुआ कि नहीं हुआ. ओके, सो पहली चीज़ कि लेट इट बी, सब मतलब ये ऐसा ही है एंड वी कैन नॉट चेंज इट, बट वॉट वी कैन चेंज इज आर एटीट्यूड. ओके, तो पहली बात
तो भी ये उनके लिए भी है जो लोग अब प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे कि प्लीज़ डोंट लेट एनीबडी नो कि यू आर प्रिपेयरिंग फॉर इट. ओके. और अपनी फैमिली अपने पेरेंट्स को भी बोले कि नहीं बोलने को. जब भी हम कोई एग्जाम तैयारी करते हैं ना उसको जितना लो की रख सकते हैं दैट्स गुड. ओके, पहली चीज़ है. नेक्स्ट सेकेंडली कि अब हमको ये देखना है कि हम आगे क्या कर सकते. ओके, सो हियर आई वॉन्टेड टू टॉक अबाउट टू थिंग्स बेसिकली. कि इफ़ आई टॉक टू यू अबाउट द रोड अहेड. ओके, तो इसमें दो लोग आते हैं. एक होंगे हु हैव लेस देन थ्री अटेम्प्ट, मतलब हु मतलब जिनका या तो थर्ड अटेम्प्ट था या सेकेंड या वन. एंड दी अदर वन इज जिनके पास मोर देन थ्री अटेम्प्ट हो गए. एक ही हो गया. तो जिनके भी मोर देन थ्री अटेम्प्ट है ना उनके लिए मैं कहूँगी कि अगर आपको ये लग रहा है कि यू कैन नॉट कंटिन्यू इन द प्रिपरेशन. मैंने बहुत सारे लोगों को सुना था कि उनके फाइनेंशियल इश्यूज हैं कुछ भी हैं. सी आई एम वन अमंग यू एंड आई कैन वेरी वेल रिलेट टू इट. तो मुझे ऐसा लगता है कि आई वुड नॉट एडवाइज कि आप खाली सिर्फ यूपीएससी की प्रिपरेशन करें. ओके, आपको दूसरे फॉर्म्स भरने चाहिए अगर आपको लग रहा है तो. ओके, अगर जॉब की कोई चीज़ है तो भी आप उसमें अप्लाई कीजिए, देयर इज नो प्रॉब्लम. ऐसा कुछ नहीं होता कि आई जस्ट बी फिलिंग यूपीएससी, मुझे सिर्फ आईएएस करना है. कि अगर आपके पास इतना सपोर्ट है सब कुछ है तो वेरी वेल. ओके, बहुत अच्छी चीज़ है. नॉट एवरीबडी इज ब्लेस्ड टू हैव दैट. बट द थिंग इज कि आफ्टर अ सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम ना इस प्रिपरेशन को सस्टेन करना बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है. देखिए ये जो फेक मोटिवेशन चलता रहता है ना मार्केट में कि यू शुड हैव दैट जील पैशन, और अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं ये अपनी जगह पे, बट दिस इज समथिंग जो आपका पेट नहीं पाल सकते. ठीक है, दिस इज़ फॉर समबडी जो स्ट्रगल कर रहे हैं यार फाइनेंशियली. आई एम टॉकिंग अबाउट दोज पीपल. बट टॉकिंग अबाउट द वंस जिनके पास सब कुछ है बट आफ्टर सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम ना आपको भी लगेगा कि यार आई वॉन्ट टू बी इंडिपेंडेंट, मेरे को फाइनेंशियल स्टेबिलिटी चाहिए, वॉट शुड आई डू, बिकॉज दिस इज अ क्वेश्चन जो मैं खुद के लिए भी सोचती हूँ. ओके, सो आई कैन वेरी वेल रिलेट टू इट एंड दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू कि अगर आपके पास मोर देन थ्री अटेम्प्ट हो गए और आपको लगता है कि आपने एक बेसिक लेवल ऑफ यूपीएससी की प्रिपरेशन कर ली है तो आई वुड सीरियसली एडवाइज कि आप और भी फॉर्म्स भरिए. कि एट द एंड ऑफ द डे फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट. ऑल्दो आई वुड बी मेकिंग अ वीडियो ऑन दिस कि इस एग्जाम में ना 5-6 ईयर्स पूरा देना, वो भी एकदम सिर्फ होल हार्टेडली सोली इसी एग्जाम पे फोकस करके, इट्स वेरी डिफिकल्ट एंड यू नेवर नो कि रिजल्ट क्या होगा. दैट इज़ वॉट वी कॉल अनसर्टेनिटी इन दिस एग्जाम. ओके, तो वो चीज़ हमें ध्यान में रखनी है. ओके, तो एक ये चीज़ हो गई. तो यही बात करी थी मैम. नेक्स्ट आई वॉन्टेड टू टेल यू वन मोर थिंग. बेसिकली क्या हो रहा है, जैसे ही रिजल्ट आया है एवरीबडी is busy in selling their own courses. कि हमारा आंसर राइटिंग प्रोग्राम ज्वाइन कर लीजिए, हमारी मेन्स बैच ज्वाइन कर लीजिए, ये कर लीजिए वो कर लीजिए. द यूट्यूब टेलीग्राम एंड ऑल द मार्केट इज फिल्ड विद ऑल दीज थिंग. बट राइट नाउ वट डू यू नीड. मिस गाइडेंस से बेहतर होता है कि आप थोड़ा लेस गाइडेड रहें. मिस गाइडेंस विल नॉट लीड यू एनी वे. द प्रॉब्लम इज कि अभी मार्केट में इतना ज़्यादा मटीरियल हो गया है, गाइडेंस हो गई है, फ्री रिसोर्सेज हो गए हैं कि पीपल आर गेटिंग मिसगाइडेड. आपको समझ नहीं आ रहा है, आप ये भी देख रहे हैं वो भी देख रहे हैं, एक ही चीज़ के लिए 50 चीज़ें देख रहे हैं. दिस इज़ नॉट हाउ इट इज़ गोइंग टू बी एंड आई हैव सफर्ड थ्रू इट एंड दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू. ओके, एक सिंपल सा और स्ट्रेट सा तरीका है पेपर को निकालने का जो हम निकाल नहीं पाते. उसका सिर्फ रीज़न ये होता है कि हमको कोई गाइड करने वाला नहीं होता, हमें कोई बताने वाला नहीं होता. अब गाइडेंस गाइडेंस करके फेमस तो बहुत हो गया है यूपीएससी में, और इसी के चलते क्या हो रहा है ना, एवरीबडी इज कमिंग एज अ मेंटरशिप प्रोग्राम. ठीक है, सब अपना लेके आ रहे हैं कि आई विल बी अ मेंटर, उसमें कोई खराबी नहीं है. बट यू शुड नो व्हाट इज गुड फॉर यू एंड एट व्हाट स्टेज ऑफ प्रिपरेशन आर यू. आपकी रिक्वायरमेंट क्या है. नॉर्मली क्या होता है कि हमें लगता है रोज ठीक है 10 क्वेश्चन ये करा रहे हैं, 10 करके देखो एवरी डे आई एम डूइंग अ लिटिल बिट, और आप अलग से फिर एक और कोर्स में आ जाएंगे. फिर आपको लगेगा रोज एक आंसर राइटिंग लिखनी है तो मैं इस कोर्स में भी कर लेता हूँ, क्योंकि एटलीस्ट मैं 2-3 आंसर रोज लिखूंगा तो मेरी हेल्प होगी इससे. बट फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली क्या हो रहा है ना,
इससे कुछ फायदा नहीं होगा, बिकॉज आई टेल यू कि एवरीबडी इज डूइंग दैट सेम थिंग. आप इतना ओवरलोड हो जाएंगे, इतनी एक्स्ट्रा चीज़ें ले लेंगे कि आपको समझ नहीं आएगा कि यू आर नॉट गोइंग ऑन अ डेफिनेट वे. रादर आप चार अलग अलग रास्तों को ऐसे ऐसे घूम रहे, क्योंकि आपको लग रहा है कि चलो मैं कर तो रहा हूँ, मैंने आंसर राइटिंग स्टार्ट तो की, बट दो आंसर लिखने से कुछ नहीं होगा. एंड ये मैं आगे बताऊँगी व्हेन आई विल बी डीलिंग विद द आंसर राइटिंग, जो भी हमारा स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग. ओके, सो दैट इज़ द थिंग. क्योंकि मुझे खुद भी पढ़ना है, सो आई वाज जस्ट प्लानिंग कि लेट मी ब्रिंग पीपल टुगेदर हु आर देयर, जिनको मेंस में प्रॉब्लम है, जिनको प्रीलिम्स के साथ इशू है. ओके, सो जस्ट अ मोमेंट, लेट मी डू दिस. दिस इज समथिंग दैट आई वांटेड टू एड्रेस, कि अब जो कल रिजल्ट आया है प्लीज उसके पीछे सोच के कोई फायदा नहीं होगा. द ओनली थिंग इज दैट यू कैन इम्प्रूव. एंड इन एनी वे जस्ट रिमेंबर कि अगर मेंस नहीं हुआ है आपका इस बार, मतलब आपने मेंस नहीं दिया, तो देर मस्ट बी समथिंग बिगर हिडन इट इन इट. ओके, उसका रीज़न क्या होता है कि मतलब मैंने खुद के लिए सोचा था कि ऑल दो मैं ड्रॉप करने का सोच रही थी, तो मे बी हो सकता है कि इस बार मेरा भी सिलेक्शन ना होना हो ना, इसीलिए शायद मेरा नहीं हुआ. तो लेट्स बी पॉजिटिव विद इट, क्योंकि हमारा काम है मेहनत करने का. ओके, एंड टिल योर वेरी लास्ट, जब तक आपने सब नहीं कर लिया है जिससे कि आप सेटिस्फाइड हैं कि आई वॉज डन विद इट, प्लीज़ आप हार मत मानिए. ओके, देर इज़ नथिंग टू गेट डिस्करेज एंड देर इज नथिंग टू बी डीमोटिवेटेड अबाउट. देर आर पीपल जिनका सिलेक्शन हो जाता है एंड स्टिल दे आर नॉट एबल टू मेक इट टू द प्रीलिम्स. ओके, सो देर इज नथिंग न्यू इन इट. आपको बस क्या है, फोकस्ड रहना. नाउ नेक्स्ट टू, ये जो नेक्स्ट 4 to 5 months है, यू विल सी पीपल विल स्पेंड इट लाइक दिस ओनली. और ये बहुत हाई टाइम है वेन यू हैव टू डू योर मेन्स प्रिपरेशन. और ये मैं आपको सीरियस नोट पे बोल रही हूँ, दिस इज समथिंग दैट आई सफर्ड. मैंने मीन्स नहीं पढ़ा था, तो जब मेरा प्रीलिम्स हुआ था पहली बार 2022 में, आई हैड नो आइडिया रिगार्डिंग मीन्स, एंड एज अ रिजल्ट ऑफ विच आई वाज रनिंग बिहाइंड द कंटेंट. आई वाज अ मटेरियल कलेक्टर ऑल द टाइम, कि मेरे पास नोट्स नहीं है इस चीज़ के, हाउ शुड आई गो अहेड विद इट. तो एज अ रिजल्ट वॉट हैपन्ड वॉज कि मेरी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कम हुई थी एंड आई लेफ्ट मेनी ऑफ द क्वेश्चन इन द मेन एग्जाम. सो प्लीज़ डोंट डू दैट. ये टाइम है जब आप अपने आप को शार्प कर सकते हैं. दिस इज योर स्किल फॉर मेंस एंड यूपीएससी विल नॉट बी क्रैक्ड विदाउट मेंस. मेंस इज मस्ट फॉर इट. मेंस इज एवरीथिंग, यू कैन से दैट विल इंश्योर योर नेम इज द इन द लिस्ट और आपकी रैंक कैसे आ रही. प्रीलिम्स जस्ट इंश्योर्स कि यू आर राइटिंग मेंस, बट आफ्टर ऑल मेंस है ना, तो उस पर फोकस करना है. तो नेक्स्ट 4 to 5 months वी विल बी फोकसिंग ऑन मी. तो उसके लिए आई वाज जस्ट थिंकिंग कि लेट अस स्टार्ट विद समथिंग जिससे जैसे मैं पढ़ रही हूँ वैसे आप भी कर सकते हैं. और मेरे को जितना भी एक्सपीरियंस है आई विल बी शेयरिंग विद यू. आई विल बी लाइक अ मेंटोर कि मैं आपकी हेल्प कर पाऊँ. और इन द प्रोसेस यू विल लर्न मैनी थिंग्स. एंड मुझे लगता है सबसे बड़ा जो इशू आता है सबके साथ वो होता है कि मीन्स को आप स्क्रैच से कैसे स्टार्ट कर सकते. दिस इज समथिंग जो सब बोलते हैं कि मार्केट में प्रीलिम्स को लेके बहुत सारी चीज़ें हैं, बट नोबडी इज टेलिंग अबाउट मीन्स कि हाउ शुड यू अप्रोच इट. आपकी मीन्स को लेके अप्रोच क्या होनी चाहिए, आपके रिसोर्सेज क्या होने चाहिए एंड आंसर राइटिंग का क्या करना चाहिए. ओके, सो आई एम हेयर टू हेल्प यू विद ऑल ऑफ दिस थिंग. बट जस्ट प्रोमिस मी कि आपको ये ना कंसिस्टेंटली फॉलो करना है. मीन्स इज समथिंग जो कंसिस्टेंसी मांगती है और डिसिप्लिन मांगती है. अगर वो नहीं है तो लाना पड़ेगा, क्योंकि यूपीएससी इज़ नॉट पॉसिबल विदाउट दिस. ओके, तो मैं यहाँ पे इसी चीज़ के बारे में बात करने आई थी. और आई जस्ट गिव यू जस्ट अबाउट इट कि मैं क्या प्लान कर रही हूँ. तो दिस ईयर मैंने मीन्स पे फोकस करने का सोचा है. एंड ऑफकोर्स एज समबडी हु इज हैविंग मोर देन 3 or 4 अटेम्प्ट्स, एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, आई एम टारगेटिंग सम अदर एग्जाम्स ऑल्सो, क्योंकि आज तक मैंने भरा नहीं था. सो आई एम जस्ट प्लानिंग ऑन दैट. तो मेरी थोड़ी सी कुछ और भी जगह पे आई हैव टू फोकस. बट इन द मीन वाइल मैंने ये कल लाइव स्ट्रीम में बात की थी कि आई एम ब्रिंगिंग अ इनिशिएटिव जिसमें कि व्हाट वी विल डू इट, वी विल सोली फोकस ऑन मेंस प्रिपरेशन स्टार्टिंग. दैट इंक्लूड्स योर ऑप्शनल ऑल्सो. हमको ऑप्शनल पे ध्यान देना है और अपना मेन स्ट्रॉन्ग करना है. नाउ व्हेन यू डूइंग दिस ना, मोस्टली आप प्रीलिम्स की चीज़ें कर लेंगे. और मैं ये आपको बताऊंगी कि आप
होलिस्टिकली दोनों को साथ में लेके कैसे कर सकते हैं, हम कहते हैं ना द इंटीग्रेटेड अप्रोच टू मेंस एंड प्रीलिम्स, आपको वो इस चीज़ में फील होगा. ओके, पहली चीज़ ये. सेकेंड, अब इस इनिशिएटिव में क्या है, इसमें हमको क्या फोकस करना है, मैं आपको बताऊंगी. वी विल हैव टारगेट्स कि कितने टाइम में आप कौन सा सब्जेक्ट करेंगे. वी विल इंश्योर कि इसमें अकाउंटेबिलिटी है, एवरी डे यू विल हैव टू कम एंड पोस्ट योर टारगेट्स. थर्ड, आंसर राइटिंग होगी तो आपको अटेंड करनी है और आपको लिखनी है. अटेंड से मेरा मतलब है कि आई टेल यू कि कौन से क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और आपको लिखने हैं. नाउ इससे क्या होगा कि एक आप सिस्टमैटिक तरीके में और एक स्ट्रेट रास्ते पे आप चलेंगे. प्लीज़ डू नॉट गेट बीच में डेविएटेड कि ये भी देख लेते हैं, ये मार्केट में कुछ नया आया है, सी दिस विल नॉट हेल्प यू. प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू जो भी है उसके लिए एक स्ट्रेट सा रास्ता है एंड इट इज़ सिंपल. इट्स जस्ट दैट कि हम ना इतने ज़्यादा रिसोर्सेज के बीच में फंस गए हैं और हमें समझ नहीं आ रहा, देयर इज़ अ लैक ऑफ प्रॉपर गाइडेंस. और एट द एंड ऑफ द डे आपको करना सब कुछ खुद पड़ेगा, नो मैटर आप कहाँ से टेस्ट सीरीज ले रहे हैं, कुछ भी ले रहे हैं, बट द थिंग इज कि ये आपको करना खुद पड़ेगा. नो बडी इज़ गोइंग टू कम एंड राइट आंसर्स फॉर यू, नो बडी इज़ गोइंग टू मतलब स्टडी ऑन योर बिहाफ, ये सब आपको खुद करना पड़ेगा. तो ये मैंने खुद फील किया है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ. नाउ पीपल आर आस्किंग मी अबाउट द पेड टेस्ट सीरीज, ठीक है, पेड टेस्ट सीरीज कोई लेनी चाहिए इवेल्युएशन के लिए, लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए. सी आई विल टेल यू वन थिंग, इफ यू आर नॉट डन विद योर बेसिक आंसर राइटिंग एट द वेरी फर्स्ट स्टेज, प्लीज डू नॉट गेट इन टू एनी पेड टेस्ट सीरीज. मैं ये इसलिए बता रही हूँ क्यों, क्योंकि जस्ट लिसन टू मी फॉर वन मिनट एंड यू विल अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू. क्या होता है बेसिकली, आप आंसर राइटिंग लिखने जाएंगे, आज तक आपने आंसर नहीं लिखा है, यू विल बी गेटिंग 20 या फिर 10 क्वेश्चंस. एज अ रिजल्ट व्हाट विल हैपन, आपको 5 क्वेश्चन समझ में आएंगे, 5 आप लिख ही नहीं पाएंगे. नाउ एट द वेरी फर्स्ट स्टेज यू आर ऑलरेडी स्ट्रगलिंग टू कंप्लीट योर पेपर, आपको 10 में से 4 क्वेश्चन समझ में आएंगे, हो सकता है 3-4 समझ ही ना आए और 2 आप छोड़ देंगे. नाउ आप डीमोटिवेटेड होंगे, आपको लगेगा मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है. एंड एज अ रिजल्ट क्या, आप अगले टेस्ट के लिए सोचेंगे कि मैं पूरा पढ़ के जाऊँगा तभी मैं लिखूँगा. But you are not understanding in the meanwhile ki answer writing is an art and a skill that you develop over time. Aapka pehla answer bilkul acha nahi ho sakta. You cannot have proper introduction, conclusion and body aur usme bhi aap facts likh do, case studies likh do. This is not possible. This jin bhi toppers ki aap copy dekh rahe ho na, wo aaj waisi hui hai and unhone kab likhna start kiya tha wo aapko pata bhi nahi. Okay, so it is just about practice. So till the time you're not done with your basic answer writing at your own level, please do not get into any paid test series. For those people who are writing mains, unke liye to option nahi hai. Obviously they will have to improve. But mujhe aisa lagta hai ki jo maine khud feel kiya tha, I spent almost 25,000 to 30,000, I think more than that, just on test series. Aur usme mere liye basic cheez kya thi, main answer hi pura nahi kar pate the. Lekin mere ko mains dena tha to mujhe lena pada tha. But now if I am to advise anybody, I'll tell you कि पहले आप previous year questions के answer writing से start कीजिए, जैसे कि आपने prelims से start किया. Have a model answer जो भी आपको मिलेगा, I'll recommend the books जो भी आपको देखनी है. उसके बाद evaluate करो आप खुद, self analysis करो and then enroll in the test series. And फिर जब आप करेंगे ना तो आपको पता रहेगा कि test series जब आप enroll कर रहे हो तो आपको क्या चीज़ें पूछनी. ओके, अगर आपके आंसर ही पूरे नहीं हो रहे, आप लिख ही नहीं पा रहे हो, आपको डिमांड ही समझ नहीं आ रही है, तो ये तो एकदम प्राइमरी चीज़ है. फॉरगेट अबाउट कि एक अच्छा आंसर लिखने का, दिस इज जस्ट अ बेसिक डिमांड. उसके ऊपर इम्प्रोवाइज करने के लिए यू विल नीड टेस्ट सीरीज. तो आई वॉन्ट कि अगर आप कोई भी टेस्ट सीरीज में एनरोल कर रहे हैं तो एक बेसिक लेवल ऑफ प्रिपरेशन के बाद करिए. एंड इन द नेक्स्ट 4 to 5 months आई एम प्लानिंग ओवर दिस कि हम एक स्ट्रेटेजिक अप्रोच लेके चलेंगे फॉर द मेंस प्रिपरेशन. ओके, सो दैट यू आर अकाउंटेबल एंड यू नो कि वेर आर यू हेडिंग. अभी तक क्या होता था ना, आपने स्पेक्ट्रम पढ़ ली, फिर लक्ष्मीकांत पढ़ ली, कोई आपने क्वेश्चन देखा, आपने कोई भी इनिशिएटिव ज्वाइन कर लिया, उसमें यू आर जस्ट राइटिंग 1 to 2 आंसर्स एवरी डे. ओके, सो इन द मीनवाइल व्हाट हैपेंस कि अगर आप ऐसे कर रहे हैं ना, दिस इज स्प्रेडेड अप्रोच, पूरी सेक्लूडेड सी है, आपको समझ में नहीं आएगा कि आप सही जा रहे हैं कि नहीं.
एंड एट लास्ट फिर लोग पूछते हैं कि लक्ष्मीकांत से GS2 सॉल्व होगा कि नहीं. ऑब्वियसली नहीं होगा. एनीबडी यूज टेलिंग यू GS2 लक्ष्मीकांत से हो जाएगा, नहीं हो सकता. ओके, इट्स मच बियॉन्ड दैट. वहाँ पे गवर्नेंस आ रही है, पॉलिटी ऐसी नहीं आ रही जो आप लक्ष्मीकांत से सीधे कोट करके लिखते. हमें लक्ष्मीकांत से याद करने की आदत होती है थोड़ा बहुत, जो हम समझते हैं. बट GS2 में जब वो आता है, इट इज आस्किंग फॉर योर एनालिटिकल मतलब पर्सपेक्टिव. ओके, तो उस तरीके से हर एग्जाम की डिमांड अलग है और वो आपको समझने की ज़रूरत है. अगर आपको डिमांड नहीं पता चल रही तो फिर आपकी प्रिपरेशन कैसे होगी. ओके, सो मैं यही चीज़ बताना चाहती थी अभी. आई डोंट वॉन्ट टू ओवरलोड यू विद ऑल दिस. टेक योर टाइम एंड आप आराम से थोड़ा सा ब्रेक लीजिए एंड देन वी विल रिज्यूम इन अ डे और टू. आई एम प्लानिंग टू स्टार्ट इट इन द नेक्स्ट 2 to 3 days. सो मैं फाइनली अगर आपको सम अप करूँ तो आई एम जस्ट प्लानिंग कि वी विल हैव अ एक अकाउंटेबिलिटी ग्रुप. मतलब ये जो टेलीग्राम पे हमारा ग्रुप है, वी विल इंश्योर कि वहाँ पे अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए. यू विल हैव टू पोस्ट योर टारगेट्स जो भी आपने पूरे दिन में किया है. लाइक वी हैड फॉर 75 days चैलेंज जो हमारा था, मेंस के लिए हम सेम करें. सेकेंडली वी विल डू आंसर राइटिंग. तो आई मे नॉट बी एबल टू इवेल्युएट योर आंसर्स, बट ऑफकोर्स आप लिखेंगे, चेक करेंगे, आई विल टेल यू कि वो कैसे कर रहे हैं. ओके, थर्ड इज एंथ्रोपोलॉजी को लेके आई विल बी क्रिएटिंग अनदर ग्रुप. वहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी से रिलेटेड रिसोर्सेज एंड अप्रोच जो आपको फॉलो करनी है वो कर सकते हैं. एंड लास्टली इज अबाउट दी करेंट अफेयर्स. ये जो किसी ने पूछा था कि कैसे अप्रोच करना है, मैं आपको इसका भी बताऊंगी. तो दिस इज व्हाट आई एम प्लानिंग कि 2024 में हमको ये करना है. नाउ फॉर ऑल दोज पीपल जो मुझे कह रहे थे कि वी विल स्टार्ट आफ्टर अक्टूबर नवम्बर, जब भी मतलब अभी लोगों के पास 3 to 4 months में देर आर पेपर कमिंग अप. अगर आपने कोई और भरा है, नो प्रॉब्लम, आप उनके लिए आराम से प्रिपेयर करिए. जब भी आपको टाइम मिलता है थोड़ा सा या कुछ भी, तो आप इसमें मतलब देखिए, दीज आर जस्ट मैंने ये जो आपको लाइन बताई है, जो प्लान है, इसको आप अपने हिसाब से मॉड्यूलेट कर सकते हो. ये आंसर राइटिंग है, जिस सब्जेक्ट की आपको लग रही है आपको करनी है वो करिए. ओके, मान लीजिए आपने आंसर राइटिंग कर रखी है तो आप मत कीजिए उसको, नो प्रॉब्लम. अब ऑप्शनल है, आपको लगता है ऑप्शनल आपका प्रिपेयर्ड है, आपको एथिक्स पे ज़्यादा ध्यान देना है, ऐसे पे, तो आप उस पे दीजिए. ओके, आई जस्ट वांट कि इन द कमिंग 5 months यू शुड बी एज मच प्रोडक्टिव एज यू कैन. और जस्ट इसका एक ही मेरा मकसद है ये बोलने का, आई जस्ट वॉन्ट कि यू शुड प्रिपेयर मीन्स एज इफ आपको सेप्टेम्बर में मीन्स देना है. Although I would not say कि आप सेप्टेम्बर में मेंस देंगे, आप नवम्बर का सोच के चले. बिकॉज सी देर आर पीपल हु अपेयरिंग फॉर द फर्स्ट टाइम, हु अपेयर फॉर द फर्स्ट टाइम, या फिर आप सेकेंड टाइम के लिए करेंगे. तो आई वुड जस्ट एडवाइज यू कि फॉर द इन द नेक्स्ट 4 to 5 months आई एम प्लानिंग कि आपका मेन्स प्रिपेयर हो जाए. सो दैट नवम्बर 20 के बाद वी विल बी लुकिंग इन टू द 2024 का मेन्स पेपर. एंड देन आई विल टेल यू एट वट स्टेज यू आर. यू विल सी अ ड्रास्टिक डिफरेंस इफ यू फॉलो दिस. आपको पता चलेगा कि कैसे 2024 का मेन्स आपको समझ आ रहा है. राइट नाउ अगर आप 2024 का पेपर 23 का मेन्स का एग्जाम देखेंगे ना, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आपको समझ नहीं आएंगे. यू विल बी लाइक यार कुछ क्वेश्चन तो डायरेक्टली आ ही नहीं रहे हैं, ये कहाँ से कवर करने थे. दिस इज वॉट आई एम टॉकिंग अबाउट बाउंसर्स. ओके, बट वट आई एम प्लानिंग कि इन द नेक्स्ट 4 to 5 months इफ वी आर डूइंग आर मेन्स preparation systematically and consistently, trust me on that ki in November when you will be looking onto that 2024 ka mains ka exam and you will be solving it yourself, you will be feeling really good ki aapki mains ki preparation streamlined. And this is how you should prepare. Despite the fact ki aapka mains hua hai ki nahi hua, aapne prelims clear kiya nahi, aapka farz hota hai ki aap mains acche se prepare kare. So do that. And that is the reason कि I brought this thing कि मुझे ये बात करनी थी कि even I am going to do this, please do this for yourself. आज नहीं तो कल आपको करना है, तो why not now? Do not be among those crowd जो क्या करते हैं कि अभी time waste करेंगे, थोड़ा सा घूम लिया, break ले लिया, break क्या के 2 दिन के break के नाम पे 15 दिन का break चला गया,
और जो है वो चल रहा है, बट फाइनली दे विल रियलाइज आफ्टर अक्टूबर एंड नवंबर कि उनका मेंस का प्रिपरेशन नहीं हुआ है, एंड दैट टाइम दे विल अगेन बी सेइंग कि यार अब मेंस करते हैं, बट एक महीने बाद ही दे विल रियलाइज कि यार अब तो प्रिलिम्स का टाइम आ गया, और प्रिलिम्स ऐसा नहीं आ रहा कि आप 2 महीने में कर लो, उसके लिए भी एक अप्रोच चाहिए। तो ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन था जो मैंने आपको दिया है, एंड आई एम प्लानिंग टू स्टार्ट ऑफ विद दिस, एंड 2-3 दिन में आई विल मेक इट क्लियर टू यू कि वॉट इज़ माई अप्रोच फाइनली गोइंग टू बी फॉर दिस, तो मेरे को हर ग्रुप के लिए क्या क्या करना है। तो इट्स जस्ट दैट टू कीप यू स्ट्रीम लाइन, नथिंग मोर देन दैट। अगर आप इतना भी कर लेते हैं इट वोंट रिक्वायर मोर देन 8 आवर्स अ डे, 8 आवर्स बहुत है। अगर आपने इतना टाइम भी दे दिया फॉर द नेक्स्ट 6 मंथ्स, ट्रस्ट मी यू विल हैव एन एक्स्ट्रा एज नेक्स्ट डे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द क्राउड दैट कम्स इन टू UPSC इज नॉट इवन अवेयर ऑफ कि मेन्स को लेना कैसे कैसे अप्रोच कर। तो फॉर ऑल दोज पीपल जो नहीं आ पा रहे हैं इसमें एंड लेटर उनको आना है, तो आपके जो भी टारगेट्स हैं इन द कमिंग मंथ आप वो पोस्ट करिए। माई ओनली मोटिव इज कि यू शुड बी अकाउंटेबल टू योर सेल्फ एंड टेक इट, टेक दिस ग्रुप एज अ अकाउंटेबल ग्रुप कि आपको आना है और अपने टारगेट्स पोस्ट करने हैं कि वट वर टारगेट्स एंड वट वर यू डूइंग। ओके, आई विल टेल यू ऐप ऑल्सो जहाँ पे हम पढ़ सकते हैं, एंड दैट विल शो यू द नंबर ऑफ आवर्स दैट यू आर पुटिंग एंड आप कैसे पढ़ रहे हो। अब नंबर ऑफ आवर्स से मतलब ये नहीं है कि आप घंटे गिन रहे हैं कि मैंने इतना पढ़ लिया, ऑब्वियसली वी आर नॉट एट दैट स्टेज, वी आर दिस मच मेच्योर कि हमारी प्रोडक्टिविटी बेस्ड होना चाहिए। ओके, सो आई होप दिस वॉज ऑल दैट आई वॉन्टेड टू टेल यू। टेक योर टाइम, देखिए रिजल्ट इज नॉट इन योर हैंड, द ओनली थिंग इज इन योर हैंड इज कि हाउ मच हार्ड वर्क यू कैन पुट इन एंड आप अपनी तरफ से कितनी मेहनत कर सकते। जस्ट मेक श्योर कि यू आर नॉट लीविंग एनी स्टोन अनटर्न्ड। ओके, इट्स ऑल अबाउट द डे, यू विल हैव योर डे। जिस दिन आपका दिन होगा आपको अपने आप पता चल जाएगा, थिंग्स विल बी इन योर फेवर, बट फॉर नाउ जब आपका दिन नहीं था तो एक्सेप्ट इट। दिस UPSC जर्नी हैज़ टॉट मी एक्सेप्टेंस। अगर मैं आपको बोलूँ एक्सेप्टेंस इज द थिंग दैट आई हैव लर्न्ड, इफ यू एक्सेप्ट इट ठीक है, एट द एंड ऑफ द डे इट वॉज नॉट इन माई कंट्रोल, वट एवर हैपन्ड आई विल एम्ब्रेस इट, इट्स ओके, हो गया तो हो गया, दैट्स नॉट इन माई हैंड, बट वट एवर इज इन माई हैंड करना है। एंड आई वुड लाइक टू एंड दिस वीडियो विद दिस, यू प्रोमिस मी नेक्स्ट ईयर वेन यू आर गिविंग योर प्रिलिम्स यू आर नॉट एट दिस बॉर्डर थिंग, या फिर यू विल नॉट बी स्टैंडिंग एट द सेम प्लेस एंड सेइंग कि अगर ये कर लिया होता तो शायद आज ऐसा नहीं होता। ओके, यू शुड बी इन अ पोजिशन सेइंग दैट कि आई एम डेफिनेटली राइटिंग मीन्स दिस ईयर। ओके, सो प्लीज़ बी ऑन द राइट पाथ। आई कैन अंडरस्टैंड दिस इज़ अ डिफिकल्ट टाइम फॉर यू एंड उस फीलिंग को थोड़ा सिंक होने में टाइम लगता है, बट यू हैव टू बी करेजियस एंड यू हैव टू बी स्ट्रोंगर। एंड आपको पता भी नहीं चलेगा इस जर्नी में आप कब इतने स्ट्रॉन्ग और पेशेंस के साथ ये सब चीज़ें हैंडल कर सकते हो। सो दिस इज़ फॉर नाउ, मेरे को बस यही थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना था कि वट एम आई प्लानिंग इन द नेक्स्ट कमिंग डेज, बिकॉज सी वी डू नॉट हैव टाइम टू वेस्ट। आप ये सोचिए अगर आप मेंस दे रहे होते तो फिर भी आप कर ही रहे होते, सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद दैट एंड लेट्स प्रोमिस आर सेल्फ वी विल नॉट बी स्टैंडिंग एट द सेम फ्रंट इन द नेक्स्ट ईयर, एंड हम अगली बार कॉन्फिडेंट होंगे कि हमारा एग्जाम हो रहा है। ओके, तो एटलीस्ट हम अपनी तरफ से पूरा करते। ओके, so for this time this is it, itna hi hai. In the next 2 months in the next 2 days I will let you know ki kaise we are going to proceed about the answer writing and mains ka sources, and of course I'll be uploading all these jo bhi mere paas hai sources aur jo padhne hai wo main aapko bata dungi group mein. Okay, aur do not worry about the value additions, wo uska dhyan mein rakhungi. I'll let you know जो भी जैसे भी करना है, यू डोंट नीड टू वरी अबाउट द मीन्स, द ओनली थिंग यू नीड टू प्रॉमिस मी इज दैट यू विल बी सिस्टमैटिक एंड कंसिस्टेंट इन द कमिंग मंथ्स, एंड रेस्ट आई अश्योर यू कि योर मीन्स विल बी प्रिपेयर्ड सो दैट नेक्स्ट ईयर आप एक्स्ट्रा एज पे होंगे। ओके, दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू सो मच।